नमस्कार दोस्तों जीके का फ्रेश ट्रिक में फिर से हम आप सभी के पास लेकर हाजिर हो चुके हैं। आज का हमारे जो जीके का फ्रेश ट्रिक है फरका नदी घाटी पर इस्थीत परियोजनाओं को कैसे ट्रिक से याद रखी है हमारा ट्रिक कहता है फरका से भागी बंगाली फरका से भागी बंगाली आए यहाँ पर समझते हैं सो वान बै वान करके सबसे पहले यह जो फरका है इसका आर्थ समझ लेते हैं तो इस फरका का आर्थ है यहाँ पर फरका परियोजना क्या होगा फरका परियोजना फराधक का फरका परियोजना नेक्स्ट है आपका भागी इस भागी का आर्थ समझे की क्या होगा भागी का मतलब होता है भागी रथी नदी पर नेक्स्ट है यहाँ पर बंगाली बंगाली मतलब पस्चीम बंगाल में बंगाली मतलब क्या होगा पस्चीम बंगाल में यानि कि यहाँ से तीन परकार का कोस्चन है फरक्का नदी घाटी परियोजना बंगाल में स्थी थे और यह भागी रती नदी पर बना हुआ और इसका परियोजना है फरक्का परियोजना इस परकार से दोस्तों आप इसको तीन कॉस्टन आप एक ही से याद जो है कर सकते हैं आए हमारा दूसरा ठीक देखते हैं अगला है चंबल नदी घाटी पर इस्तीत परियोजनाए उसको याद रखने के लिए चल राज राजस्थान चल राज राजस्थान इसको याद रहेगा तो यहां पर समझते सबसे पहले चल चल से क्या होगा चल से हमारा जो निकल के आ रहा है दोस्तों यहां पर ध्यान से देखिएगा हम काफ़ी वीडियो को slow motion में जा रहे हैं और आपको समझाने का कोशिज कर रहे हैं चल मतलब होगा यहां पर चम्बल नदी पर अगला जो है यहां पर रा इस रा का भी आर्थ समझे देजिए यानि राजस्थान परियोजना राज अस्थान परियोजना अगला जो हमारा पास है ज़ इस ज़ का आर्थ भी समझ लेजिए ज़ मतलब होगा यहाँ पर जुआहर सागर परियोजना ठीक है और नेक्स्ट है आपका राजस्थान तो राजस्थान मतलब हो जाएगा राजस्थान यानि चंबल नादी जो है राजस्थान में इस्थी थे और चंबल लदी जो है राजस्थान में इस्थी थे उसके बाद परियोजना कौन से पहला परियोजना राजस्थान परियोजना दुसरा जुहां लरна सागर परियोजना इस परकार से आप इन सारे कोसिणों को सिप और सिफ एक ही ट्रिक में याद कर सकते। इसलिए दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट करते चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करने का कोशिज करें कि इससे भी भ्यानक भ्यानक डेंजरस ट्रीक आपके लिए लाएंगे और आपको दिखाएंगे ताकि आपको किसी भी परकार का जो लंबे लंबे जो जीके आपको किसी भी परकार का कोई दिक्कत भी नहीं होगा तो फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो के साथ को एक नई जानकर एक साथ वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत-बहुत धेन्यवाद